जी स्वामी जी। जो मेन बात है, बड़ी बात है, वो ये है कि हम योगाभ्यास में प्राणायाम को सबसे ज्यादा प्राथमिकता देते हैं। प्राणायाम सबसे ज्यादा करना है। अब देखो, प्राणायाम में भस्त्रिका, लंबे गहरे श्वास लेना और छोड़ना, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण यही प्राणायाम। लंबे गहरे श्वास लिए और छोड़े। आप भी करें मीनाक्षी जी, और ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। मैं बोल रहा था डीप ब्रीदिंग, और दिन में भी कोशिश ये करें लंबे लंबे श्वास लें। अब ओरल कैंसर से लेकर के ब्रेस्ट, यूस्ट्रेस ओवरी का कैंसर, ब्लड कैंसर, कैंसर के करीब 250 प्रकार के अलग अलग उसके कैटेगरीज है। किसी भी तरह का कैंसर हो, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है इसमें डीप ब्रीदिंग। और दिन भर भी कैंसर के रोगियों को मैं आपको आश्चर्यजनक कुछ घटनाएं बताता हूं। एक स्वामी प्यारी बहन है, चंडीगढ़ में भी जिंदा है। मेरे को सुबह सुबह ध्यान आया कि उसका जो है फिर कभी दूसरी बार प्रोग्राम रखेंगे जी, तो उसका भी जो है हम प्रूफ इस कार्यक्रम के अंदर डाल देंगे। स्ट्रेचर के ऊपर लेकर के आए थे, वर्टिब्रा स्पाइनल कॉर्ड के खत्म हो गए थे कैंसर से, रीजनरेशन होगा, जो मैं कहता हूं ना, कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन, कंप्लीट बैलेंस, कंप्लीट एक्सप्रेशन, कंप्लीट बैलेंस, कंप्लीट रिजुविनेशन। बोन कैंसर ठीक हो गया प्राणायाम से। सुबह दोपहर शाम 8-8 घंटे प्राणायाम किया। कपालभाति तो खाली पेट, भस्त्रिका तो 5 मिनट करना है, फिर कपालभाति खाली पेट किया। अनुलोम विलोम सुबह दोपहर शाम 1-1 घंटा 2-2 घंटा करते रहे। ये तो मैंने स्वामी प्यारी का आपको उदाहरण दिया, जिसको 4th स्टेज का बोन कैंसर था। एक किंसु के नाम का लड़का IIT खड़गपुर में पढ़ता था, फिर यहां करीब उसने 8-10 साल पतंजलि में बाद में सेवा दी। उसको आधा किलो, 1-1 किलो की गांठ होगी पूरी छाती के अंदर, पेट के अंदर। उसने सुबह दोपहर शाम 3 बार प्राणायाम करना शुरू कर दिया। डॉक्टरों ने बोल दिया था मरेगा, 3rd-4th स्टेज का कैंसर हो गया। बोले कोई रेडिएशन, कीमो, ऑपरेशन तेरे अब किसी काम करे, पूरे शरीर में कैंसर फैल चुका है। उसने कपालभाति ये आधा से घंटे से शुरू करके 1-1 घंटे तक, और अनुलोम विलोम ये तो खाने के बाद भी कर सकते हैं। स्वामी जी, एक दर्शक है विजय यादव, शाम जैसे 8 जी, उनका सवाल ले लेते हैं। एक दर्शक है विजय यादव, उनकी पत्नी को 3 साल पहले सर्वाइकल कैंसर हुआ था। कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी उनकी हो चुकी है, लेकिन अभी भी वो डर और वो घबराहट नहीं गई है। वो डर घबराहट अभी भी रहती है। देखो, पहली बात, 99% लोगों को मैं रेडिएशन, क्यूमो और ऑपरेशन से बचाना चाहता हूं। उसके बिना कैंसर ठीक हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो एक ऐसा साइकिल शुरू हो जाता है। ऑपरेशन के बाद, रेडिएशन, क्यूमो के बाद रिकरेंस होना बोलते हैं, तो करीब 90 से 99, 90 to 99% लोगों को कैंसर रिकरेंस होता है। तो जो प्राणायाम करेंगे रिकरेंस नहीं होगा। और अभी मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था, गिलोय, व्हीट ग्रास, एलोवेरा, गिलोय के 1 फीट की डंडी, एलोवेरा 25 से 50 ml, व्हीट ग्रास 25 से 50 ml, लगभग 11 से 21 पत्ते तुलसी के और 5 से 7 पत्ते नीम के। उसमें थोड़ी हल्दी भी कच्ची हो तो डाल दे तो अच्छी बात है। और ये सुबह खाली पेट ले लिया। गोधन अर्क, ये जो रखा गोधन अर्क, ये औषधि है ये कैंसर के लिए। सुबह शाम पिलाते रहें, ये कोई हानिकारक चीज नहीं है। और रेडिएशन क्यूमो भी किसी ने ले लिया है तो रेडिएशन क्यूमो से पूरे बाल उड़ जाते हैं, पूरी शरीर की मामला गड़बड़ हो जाता है, इम्यूनिटी लो हो जाती है। मैं बोल रहा था ना, कोई एंटीबॉडीज अंदर जाते हैं। कोई जैसे ये रेडिएशन क्यूमो कोई भी ऐसी दवाइयां डालते हैं ना, तो पूरी बॉडी रिएक्ट करती है, बहुत खतरनाक होता है। जैसे मैं कह रहा था, गाय के सामने जो अज्ञात से लोग आकर के खड़े हो गए तो रिएक्ट कर दिया, हमारी बॉडी भी रिएक्ट करती है दवाइयों को। इसलिए दवाइयों के साइड इफेक्ट है, योग आयुर्वेद का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो जिनको भी किसी भी प्रकार का कैंसर हुआ है, वे प्राणायाम जरूर करें, रोज 1-1 घंटा सुबह शाम। कुछ नहीं होगा उनको। जो भी शेष जिंदगी बची है 10, 20, 25, 50 साल की, किसी को तो 25, 30, 50 साल में कैंसर होने लगे, वो आने वाले 25-50 साल अपनी जिंदगी के अच्छे से गुजार सकते हैं। प्राणायाम करें, भस्त्रिका, कपालभाति, लाख दुखों की एक दवा है, बस योग अपनाएं। मीनाक्षी जी कर रहे हैं जी। स्वामी जी, एक और दर्शक है, आज बहुत सारे सवाल आ रहे हैं स्वामी भी है जी।
स्वामी जी आज ले लो, बहुत ले लो। सवाल आ रहे हैं आपके योग लिए। प्रिवेंशन भी है, योग कंट्रोल भी है, जी। योग क्योर भी है, योग रिहेबिलिटेशन भी है, योग पैलिएशन भी है, योग एक्यूट मैनेजमेंट भी है। मैं आपको इसके पूरे लाभ बताता रहूंगा, करते करते जी। आप प्रश्न भी ले लीजिए। जी जी स्वामी जी आज हर तरफ से सवाल आ रहे हैं, ट्विटर पे आ रहे हैं, फेसबुक पे आ रहे हैं, लोग लगातार हम तक सवाल पहुंचा रहे हैं। एक दर्शक हैं विजेंद्र ढिल्लो, उनका सवाल है कि उनके पिताजी के गले में कैंसर डिटेक्ट हुआ है और अभी फर्स्ट स्टेज में है उनके पिताजी। योगाभ्यास के जरिए वो ठीक हो सकते हैं, तो कौन कौन से योगाभ्यास उन्हें करने हैं? ये जो स्टेज का जो मामला है, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, थर्ड स्टेज, जरा इसके बारे में बताइएगा स्वामी जी। देखो, हमारे पास करीब 5 करोड़ लोगों के डेटाबेस है। पूरी दुनिया में 3 चीजों की चर्चा हो रही है। एक तो नेचर एंड एनवायरनमेंट की चर्चा हो रही है, जहां आज हम यहां पर हैं, नेचर एंड एनवायरनमेंट। दूसरी चर्चा हो रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तीसरी चर्चा हो रही है डेटाबेस की। हमारे पास में 5 करोड़ लोगों का डेटाबेस है और हजारों लोगों का हमने कैंसर से ठीक किया, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड स्टेज का, और कुछ तो फोर्थ स्टेज के भी, जो मैं भी जो है स्वामी प्यारी बहन की बात कर रहा था चंडीगढ़ की। अब गले के कैंसर की मैं बात करूं, सभी तरह का कैंसर का प्रिवेंशन भी है। किसी के फैमिली में फैमिली हिस्ट्री है तो सबसे बड़ा कारण इसका जेनेटिक तो है ही है। किसी की माँ को ब्रेस्ट कैंसर, यूट्रस ओवरी का कैंसर था तो माँ को था तो बेटी को 99% होने की संभावना है। तो एक बात तो ये बता रहा हूँ, प्रिवेंशन तो है ही है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड स्टेज का। गले का कैंसर है, कपालभाति 1-1 घंटा, अनुलोम विलोम 1-1 घंटा, साथ में उज्जाई भी कर ले। ऐसे श्वास भर करके रोक के रखना जितना हो सके, 20-30 सेकंड से लेकर के 1 मिनट तक रोक सकते हैं।